बंगाल हमेशा से अपने खाने के लिए जाना गया है और ये क्विजीन बनी है ईस्ट और वेस्ट बंगाल के इन्फ्लुएंसेस से विद द राइट मिक्स ऑफ रिच स्पाइसेस एंड सटल फ्लेवर्स प्रिपेयर्ड एलैबोरेटली इन द किचन्स विद रेसिपीज हैंडेड डाउन एज फैमिली सीक्रेट्स। और आज इसी खाने को चखने की बारी है, लेकिन इसके साथ साथ दो और खास बातें हैं। एक, मैं ये खाना जहाँ खाने वाला हूँ और दूसरी जिसके साथ खाने वाला हूँ। जब मैं ऑप्शंस एक्सप्लोर कर रहा था तो एक नाम जो सबने रेकमेंड किया था वो था सिक्स बालीगंज प्लेस, हाउस्ड इन अ सेंचुरी ओल्ड बंगलो इन साउथ कोलकाता। दिस रेस्टोरेंट इज फुल ऑफ विंटेज चार्म एंड बोस्ट्स ऑफ ब्यूटीफुल एलिगेंट इंटीरियर्स दैट ब्रिंग अलाइव द विक्टोरियन एरा बंगाल टू इट्स ग्लोरी। अब ये तो बात हुई जगह की, लेकिन जिनके साथ मैं आज ये लंच शेयर करने वाला हूँ, आई थिंक दैट वुड मेक दिस एक्सपीरियंस ऑल द मोर स्पेशल। कौशिकी चक्रवर्ती इज वन ऑफ द लीडिंग इंडियन क्लासिकल वोकलिस्ट हु हैज गॉट एडमायरर्स ऑल ओवर द वर्ल्ड फॉर हर फ्लॉलेस परफॉर्मेंसेस एंड अनफॉल्टरिंग स्माइल। डॉटर ऑफ वेटरन हिंदुस्तानी क्लासिकल वोकलिस्ट पंडित ओजॉय चक्रवर्ती, कौशिकी इज मच मोर देन जस्ट अ क्लासिकल सिंगर। इन हर इलस्ट्रियस करियर शी हैज लेंट हर वॉइस टू अ नंबर ऑफ हिंदी, बंगाली एंड साउथ इंडियन फिल्म्स, संग फॉर एमटीवी कोक स्टूडियो एंड हैड आल्सो कोलैबोरेटेड विद फिल्म कंपोजर शांतनु मोइत्रा फॉर हिज एल्बम सॉन्ग ऑफ द हिमालयस। इसीलिए मुझे लगता है कि आज का ये लंच टेस्टी और सुरीला दोनों होने वाला है। फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, इज इट ट्रू दैट when people say ki Bengalis have a different sort of fondness and appreciation for 3 M's in life? Okay. March, Mishti and music. Oh yeah, absolutely true. Absolutely true. And I wouldn't only say music. Hmm. I would say more culture. Okay. I mean, of course, the 3 M sounds very nice. But culture, be it literature, be it theatres, be it painting, be it music, Bengalis have a different kind of an interest and a different level of finesse also, I would say. You know, the kind of literature that has come out of this region, the kind of creativity, the kind of, you know, theatre personalities, the kind of acting skills and the kind of class and, you know, that richness of culture. The kind of composers. Yeah, of course. I mean, there was a time when there was a saying that, you know, the entire Bollywood industry, jo bhi A-line musicians and composers and all that, they're all lineage somewhere or the other. Bengal. Connected. Huh. So, I don't know whether it's in our gene, it's in the place, but there's something, of course, which is very special, and I'm super proud to at least belong to that breed kaive, because, you know, it's just such a beautiful legacy to enrich my life and my journey as an individual. So, because abhi in the last 1 week or so, I've spoken to different people, jo kuch log yahan pehle reh chuke hain, kuch log born and raised here but abhi kahin aur rehte hain, but कुछ लोगों का अपना एक क्लियर अंडरस्टैंडिंग है, एक क्लियर कनेक्ट है कि कैलकटा, कुछ लोगों का है कि कैलकटा ही, मैं पला बड़ा हूँ या मैं पली बड़ी हूँ कैलकटा बोल के, तो मेरे लिए अभी भी वो कैलकटा इट्स नो, बट यू नो इट्स द थिंग इज यू नो ऑफ कोर्स हमारी आई स्ट्रांगली बिलीव नॉट एज अ बंगाली ओनली, बट आई थिंक आवर हिस्ट्री ऑफ द नेशन हैज बीन टॉट टू अस बाय पीपल हु आर नॉट फ्रॉम द नेशन. And today, if you look at textbooks of history, it is mostly written or taken from information that doesn't come from our native people. So similarly, the name Calcutta has nothing Bengali in it. So the ethos of Kolkata, when you say that, you know it's a Bangla word. When you say this, you have that feeling. Of course, it has been called something else by others. It was never supposed to be Calcutta in the first place. So that way, I'm very, I would say, something that sounds, tastes, feels Bengali. I'm super Bengali. आपने साउंड फील और उसके साथ टेस्ट बोल दिया, एंड वी हैव फूड ओवर हियर, या दिस हाउ दिस आल्सो साउंड्स एंड टेस्ट्स एंड फील्स।
So kaise, how are we starting? I could see, so from coming from north of India, for us these are puris, but yeah, what this exactly? Is luchi. Luchis. So these are, there are couple of varieties. One is sirf maide ka banta hai. Achha. कभी कभी मैदा और आटा मिला के भी बनता है. सो द वाइट वेरिएशन इज जनरली मैदे का. एंड व्हेन यू मिक्स आटा विद इट, इट बिकम्स स्लाइटली रेडिश. थोड़ा सा वो फ्राई करने के बाद, सो इट बिकम्स मोर क्रिस्पी. सो आई थिंक दिस इज मैदे का लुची. एंड यू नो इट्स, देयर इज नो स्टफिंग इनसाइड, नथिंग. एंड किसी भी बंगाली को आप पूछेंगे कि लुची खाएंगे, दे विल एक्सपेक्ट दिस शेप. सो इफ इट्स लाइक दिस, इट्स फ्लैट है तो नहीं, वो हमें फूली हुई चाहिए. और तुरंत वो उसको तलने के तुरंत बाद उसको खाना चाहिए. सो इट शुड नॉट बी लेट. देन वी शुडंट डेफिनेटली वेट. एंड ओवर हियर व्हाट व्हाट डू वी हैव उसके साथ में? दिस इज छोला दाल. ओके. एंड देयर विल बी किशमिश एंड नारियल के छोटे छोटे पीसेस इन दिस दाल. एंड इट विल बी स्लाइटली टुवर्ड्स स्वीटर साइड टेस्ट वाइज. अच्छा. चना दाल. एंड दिस विल हैव जीरा को भून के ना, देन उसका उसको ग्राइंड करके, दैट इज द जीरे का पाउडर दैट दे विल जनरली यूज. राइट. इन सम टाइम यू विल नो दैट आई एम फेयरली अ गुड कुक बिकॉज आई गिव यू सो मच डिटेल्स ऑफ कुकिंग. Actually, everyone in my family has been amazing cooks. Amazing. Abhi bhi, do you get time to cook? Oh, yeah. When I'm home, I'm either singing or cooking. But this is such a unique combination, jo I think aur kahin India mein bahut hi kam aisi jagahein hongi. Jaise puri chole, puri aloo, even kuch jagah jisko aap aloo ki jo bhaja type rehta hai, wo bhi rehta hai. But puri and तो खत्म ही होता. इसके साथ बैगन भाजा भी चाहिए, इसके साथ मिष्टी भी चाहिए. मतलब बंगालियों का खाना कभी खत्म ही नहीं होता. हमारे घर में ना माई दादी and my mother and my mother-in-law, like everyone's a fantastic cook. Okay. So the kind of things that they cook, matlab aloo ka chilka, lauki ka chilka, chilke ki sabzi, ha, parwal ki chilke, usko sab matlab jo garbage karte hain na log, usko bhi leke aake kya kya banate hain uske sath. Aur usme kabhi kabhi thoda sa wo chote wale prawns hote hain na, usko kabhi thoda sa dalte hain, gives that very amazing taste. And we are really fond of kacha lanka, which is green chili. Okay. हाँ, तो हमारे खाने में ना वो रेड चिली बहुत कम होता है. Okay. It's mostly green chili. And those सब्जीज and those वो जो फेंकने वाले हैं ना, उसके साथ फिश का कभी हेड, यू नो इट साउंड ग्रोस व्हेन आई से दिस, बट यू नो दैट्स हाउ इट इज. बट उसको उसको एक एक वेजिटेरियन वर्जन बनता है, एक नॉन वेजिटेरियन वर्जन बनता है. एंड थिंग्स लाइक केले का फूल, उसकी सब्जी बनती है. जैक फ्रूट व्हेन इट्स नॉट राइप, उसकी सब्जी बनती है. मतलब एक परवल की कुछ 8-10 किस्म की सब्जी. परवल की, ओनली परवल. मैंने खाना शुरू परवल प्रोबेबली लास्ट 7-8 साल में किया. उससे पहले पता नहीं, या तो हम लोगों के एरिया में इतना आता नहीं था, या घर पे किसी को पसंद नहीं था, तो बना नहीं था. परवल का ना वो ऊपर का वो जो दैट दैट वेयर इट एंड्स, उसको काट के निकालते हैं. एंड देन दे स्कूप आउट परवल का अंदर का. एंड देन उसके साथ मस्टर्ड सीड को मैश करके और नारियल को ग्रेट करके विद दैट परवल का इनसाइड, दे कुक इट सेपरेटली. एंड देन फ्राई द परवल का आउटसाइड सेपरेटली, उसके अंदर वो स्टफिंग को डालते हैं, देन दे मेक अ करी. मतलब इट्स लाइक अ प्रोजेक्ट. मुझे ये नहीं समझ में आ रहा कि मुझे ये डिशेस सही में अच्छी लग रही है, या जिस तरह से आप एकदम मतलब एनिमेटेड तरीके से जैसे आप उनको एक्सप्लेन कर रहे हैं, यू विल रिमेंबर इट फॉरएवर. एंड वेजिटेरियन वैरायटीज आर एंडलेस. इट्स नॉट कि एक सब्जी का मतलब एक वेजिटेबल का एक ही तरीका होगा, नहीं. और आपको यू नो आई कैन गारंटी
दैट लौकी की छिलकी की सब्जी आप खा के आएंगे, आप बोले क्या सब्जी खा के, इफ आई आस्क यू व्हाट डिड यू जस्ट ईट, आई डोंट नो व्हाट इट विल, इट विल बी यम, ऐसा होगा, अनबिलीवेबल व्हाट मैजिक. एंड बांग्ला क्विजीन इज एक्चुअली अ कॉम्बिनेशन ऑफ वेस्ट बंगाल एंड ईस्ट बंगाल, बांग्लादेशी क्विजीन. तो ये दोनों के कॉम्बिनेशन में क्या मैजिक इन्होंने निकाला है पता नहीं, फूड तो इज डिफरेंट लेवल होंगे. But you travel a lot for your work, on personal trips as well, yeah. on solo trips as well. So, us time pe, what exactly do you miss when it comes to Calcutta or home? Acha. I really love to cook. मतलब एक दिन के लिए मैं you know ऐसा भी होएगा कि कोलकाता में concert है and I finish my concert, I called my home. I spoke to my help and said ki machli ko na nikal ke ye dal ke marinate karke rakho and aake I don't even take the time to change wo saari ko kisi tarah se baandh ke I will just first go and cook because I will crave something and that I will have to only cook mujhe usi tarah se wahi preparation degi koi aur karega to wo nahi hoga wo cheez and I have spoiled my family so cooking is like मतलब इतनी सारी चीज़ें हैं जो मेरे हस्बैंड को और मेरे बच्चे को मेरे ही हाथ का बना चाहिए. दैट कैन बी अ पर्टिकुलर दाल, दैट कैन बी अ पर्टिकुलर चिकन, दैट कैन बी अ पर्टिकुलर फिश, दैट कैन बी पर्टिकुलर वेजिटेबल, वॉट एवर, लेकिन वो होगा तो मुझे ही पकड़ना पड़ेगा, अदरवाइज दे विल नॉट ईट. कौशिकी इतने पैशन और अपनेपन से बंगाली कल्चर और क्विजीन के बारे में बता रही थी कि एक तरफ बातें फ्रीली फ्लो हो रही थी और दूसरी तरफ खाना. सब वेजिटेरियन है, दिस इज भाजा मुगेर दाल. सो मूंग की दाल को वी जस्ट फ्राई इट फर्स्ट एंड देन कुक इट. अच्छा. एंड विद अदरक एंड ऑल. सो देयर इज नॉट इवन अनियन हियर, एनी ऑफ देम. सो नो अनियन, नो गार्लिक, ओनली जिंजर. दिस इज शुक्तो. दिस इज शुक्तो. शुक्तो. ओके. सो शुक्तो इज वो जो बिटर गोर्ड होता है ना, बिटर गोर्ड एंड अ लॉट ऑफ सब्जी, अदर सब्जीज. सो वी जस्ट मिक्स देम एंड दिस थिंग जस्ट शो यू. This is called bori. Okay. हाँ, ये you mash दाल, उड़द की दाल की बनते हैं, दूसरे दाल के भी बनते हैं. You mash the दाल, soak it, mash it, and then this is sun dried. मतलब छत पे ऐसे उसको ऐसे shape देके और सूखने के लिए रखते हैं. सूखने के लिए रखते हैं. And then that you put in your sabzi. So this is only for that textural variety. All right. तो ये अंदर भी है सब्जी में या? हाँ, अंदर भी है. अंदर भी है. Okay. And one for the garnish. And then this one you put last. जब पूरी सब्जी बन जाती है ना, because if you put it before, it becomes soggy. So that is supposed to be fried and little crispy. So that gives you that different texture. Got it. And it also looks like an icing on the cake, ना तो ये. And this is a palate cleanser. So you start with this. हाँ. So और हमारे लिए सीक्वेंस बड़ा बहुत बड़ी चीज़ है. कुछ ऐसे नहीं खा सकते, पहले कुछ खा लिया ऐसा नहीं हो सकता. अच्छा. सो फर्स्ट यू हैव टू हैव शुक्तो विद भात. ओके. एंड देन यू कैन हैव दाल एंड विद दाल देयर विल बी वन सब्जी एंड वन फ्राइड समथिंग. ऑलराइट. सो दिस इज दाल, भाजा मुगेर दाल. दिस इज केले के फूल की सब्जी, दैट्स कॉल्ड मोचा. और उसके ऊपर जो व्हाइट है दैट्स ग्रेटेड कोकोनट. सो दैट इज मोचा, मोचा घंटो वी कॉल इट. एंड दैट्स पोस्तर बड़ा, पोस्तो नारकुलर बड़ा. सो पोस्तो इज खसखस. पॉपी सीड. हाँ, पॉपी सीड एंड नारियल, उसको मैश करके दे मेक दिस थिंग. सो हमारे दाल के साथ एक सब्जी चाहिए, एक फ्राइड चाहिए. सो जस्ट इमेजिन, पहले देस एंड देन राइस विथ शुक्तो. Then again second helping of rice. I mean I'm not even counting the count number of helpings of rice. Then uske baad next is dal, sabzi and that fried thing. And then comes march, one, two types. Then comes manju. Then comes mishti. Please tell me honestly. जहाँ बैठे वहीं पे सो जाएंगे. ये आप शादी की cuisine बता रहे हैं ना ये? नहीं. No. Are you kidding? Seriously? Seriously, you come home as we speak. Aaj, you come home and see my table. It'll be equally full. It's unbelievable how much we eat. All right. I think we need to check if they have rooms over here because
I for one would definitely need one, but okay, anyways. And this luchi, we also make it with stuffings. ये आपको कहीं नहीं मिलेगा, यू कैन जस्ट टेक वन पीस एंड स्मेल इट. इट्स अ वेरी यूनिक स्मेल. इसका मतलब मेरे को तो थोड़ा स्वीट लाइम जैसा या मौसमी जैसा ज्यादा है, बट इज इट क्या खट्टा रहता है? ज्यादा खट्टा. ऑलराइट, एंड व्हाट्स द पर्पस? ये सब्जी के साथ थोड़ा सा या? हां, सब्जी के साथ. ओके, दैट्स विद द शुक्तो. ओके, सो दिस गोज वेरी वेल विद एनीथिंग दैट्स वेजिटेरियन. जनरली शुक्तो, दाल, उसके साथ हम थोड़ा सा वो नींबू डाल के खाते हैं. गॉट इट. तो हमें अभी इसमें क्या क्या दिख रहा है? आई कुड सी ड्रम स्टिक्स, दैट आलू भी है, आलू है, पपाया है, बिटर गोर्ड है, बोड़ी है, एंड बैंगन है. सो ऑल दैट, यू नो, सेकंड बाइट लेते ही आई काइंड ऑफ एक्चुअली लाइक द टेस्ट, क्योंकि बहुत हल्के हल्के से फ्लेवर्स हैं, ज्यादा तीखा मसाला नहीं है. एंड बंगाली फूड इज जनरली is not supposed to be very spicy. Okay. Like, you know, those North Indian, jo bahut hi rich, that Delhi side, a lot of ghee, Jaipur side, bahut bhoon ke bahut zyada. It's not supposed to be that. It's generally very light. To aapko aisa kabhi nahi hoga ki ek dish kha ke you will feel like, oh my god, itna heavy hai. Wo nahi hoga. But isliye itna khilate. Isliye itna khilate. But I must say that there are very few people who, especially who are in a creative field, passionate about that field, can still talk about something else utne hi passion se. Oh yeah. Aap jis tarah se khane ka ek cheez associated with a memory, associated with a culture, it's fascinating to see. Aise log bahut kam. But it's also thanks to my family, because you know my grandmother, she can't take it when we say no to food. She almost becomes emotional. मतलब आज नहीं खाने का मन होने से, मन है ऐसा बोलने से, she can even cry. मतलब that's one thing. Another pain is कुछ अगर आप बोले ये अच्छा है तो और एक बार आपको लेना पड़ेगा. अगर आपने कहा नहीं और नहीं चाहिए, फिर तो अच्छा नहीं लगा. अच्छा नहीं लगा तो मैंने कहा नहीं अच्छा है और नहीं लगा, ऐसा नहीं हो सकता. अच्छा लगा तो एक चम्मच और लेना ही पड़ेगा. मतलब कितनी चीज़ों का कितने चम्मच लेंगे. So her thing is you have breakfast, huge. Then you have huge lunch. Then you of course sleep. मतलब आप move भी नहीं कर सकते. आप सो गए, आप जाते हैं, उसके बाद then she will bring you tea with इतना बड़ा प्लेट फुल ऑफ भाजीज एंड ऑल दैट. एंड लाइक ऐसे कैसे खाएंगे अम्मा, ये खा नहीं सकते, इम्पॉसिबल. एंड शी लाइक खाली पेट चाय नहीं पीते, सेहत के लिए अच्छा नहीं होता. मैंने कहा सेहत बचा कुछ अभी तक नहीं. खाली पेट कहाँ होता है? पेट खाली करने के लिए एक हफ्ता मुझे अभी कुछ तो खाली हो जाए. एंड आई थिंक दैट इज probably I just hope ki that legacy doesn't get lost somewhere in the coming generations, because jo hum logon ke parents aur parents ke upar wali jo generation, pehle wali generation, their connect with their culture, their connect with their food and their love or sometimes madness for feeding people. Oh god. Oh, I think very honestly I can so see myself living here, because एक पता नहीं था इतनी सारी वैरायटी, और दूसरा अभी तो कुछ भी क्रेजी तीखा ऑयली स्पाइसी फॉर सम रीजन ना, मुझे रेड कलर्ड की सब्जियां, जब लाल ब्राउन डाल, मुझे बहुत डर लगता है, बहुत डर लगता है. हमें कई बार घर पे जो हमारी हेल्प है, अगर मम्मी इज नॉट कुकिंग या मम्मी ने कुछ नहीं बताया है उनको और उन्होंने कुछ बनाया और नेक्स्ट डे मेरा फीडबैक होता है, दीदी अगली बार ना ये लाल मत बना, सेम बना, इसको पीला बना, लेकिन ये लाल नहीं. जैसे कि उन्होंने कहा कि हमारे हरी मिर्च का बहुत ज्यादा है, यू डोंट यूज लाल मिर्च एज मच. नीदर द द द लाल मिर्च द बड़ा वाला, नीदर द पाउडर. ओके, लाल मिर्च का पाउडर या फिर लाल मिर्च बहुत कम है. किसी भी चीज में लाल मिर्च का तड़का अलग से नहीं होता. दैट दाल तड़का दैट यू
यू नो द रेस्टोरेंट्स विल गिव यू, वो ऊपर से पूरा लाल मिर्च का वो तेल, वो देख के ही लगता है कि कल खाएंगे, आज रहने दे खाना. ओह माय गॉड, दिस इज सो टेस्टी यार. इसके अंदर भी कोकोनट है क्या? दिस इज ओनली कोकोनट एंड खसखस मैश किया हुआ. नो आलू इन दिस. ये पूरा जो क्रीमीनेस आ रहा है ये पूरा कोकोनट ही है. एंड जो ब्राउन कोकोनट हमारा रहता है या टेंडर कोकोनट? ब्राउन कोकोनट एंड खसखस का पेस्ट एंड ऊपर से जो डस्ट काइंड ऑफ खसखस दे ऐसा करके दैट्स एंड जस्ट हल्का सा तवा. हां बिकॉज़ ये डीप फ्राइड तो नहीं है ना. ओह दैट इज गुड. एंड आई एम अमेज्ड दैट जितना भी आप वीडियोस देख लें, आर्टिकल्स पढ़ लें, ब्लॉग्स पढ़ लें, the only way, that's what I always say, the only way to actually experience a place is through the eyes of someone who lives there. Yeah. Absolutely. And who has lived it, like, you know, it's so much in the culture. Yeah. And it's so much like an everyday thing. Like, it's quite fascinating when I talk to people, like I'm talking to you about food, when I see that amazement in your eyes and you're like, oh, wow. Then it strikes me ki acha aisa na mere liye to everyday life hai. It's like so simple. And each of the dishes, if you think about it, it's a very elaborate cooking style. It's not sirf, you know, dekhne sunne mein ingredient bahut simple lagte hain, but ha, the cooking technique, cooking technique. And that's why when there are not too many ingredients, like, you know, onion, garlic and ginger and everything, paste and bhoon ke, then it becomes all the more difficult to bring that taste. When the ingredients are simpler, then you have to bring that taste, that's when you need the mastery. जैसे ही मुझे लगने लगा कि शायद आज के लिए काफी खा लिया, आई वॉज प्रूवन रॉन्ग येट अगेन, बिकॉज अपेरेंटली ऑन अ बंगाली टेबल फूड नेवर स्टॉप्स. माय गुडनेस, ये तो देख के ही इतना एक्साइटिंग लग रहा है. हां, ये इट्स रियल कोकोनट ओनली. इट इज. हां, एंड इट्स नॉट कुक्ड आउटसाइड एंड पुट इनसाइड. अच्छा, कुक्ड इनसाइड ओनली. ओह, दैट्स व्हाई इट हैज टर्नड थोड़ा सा ऑरेंजिश ब्राउन ऐसा. इट इज कुक्ड इनसाइड. सो दे मैरिनेट द थिंग. हां, इसको पूरा अंदर डालते हैं. हां, और उसके अंदर का जो, बिकॉज इट्स टेंडर कोकोनट ना, उसके अंदर का जो लेयर होता है उसके उसी में कुक होता है. एंड दैट मेल्ट्स एंड बिकम अ पार्ट ऑफ द ग्रेवी. सो इट्स पूरा इसको ओवन में डाल के इसको पूरा साथ में. और जैसे सो दिस वाज रैप्ड इन अ बनाना लीफ. बनाना लीफ. सो दिस इज आल्सो नॉट फ्राइड, दिस इज टोटली बेक्ड. इसको पूरा मसाला बना के वो मैश मस्टर्ड सीड एंड ऑल वो सब करके थोड़ा सा सरसों का तेल डालते हैं, हरी मिर्च, एंड देन पुट इट इनसाइड. उसको थोड़ा मैरिनेट करके रखते हैं मछली के साथ, एंड देन पुट इट इनसाइड द बनाना लीफ. उसको बंद करके, उसको धागे से ऐसे बंद करके, देन दे स्टीम इट, बेक इट, समटाइम्स आल्सो फ्राइड फ्रॉम आउटसाइड, बट इट्स नॉट, दिस फिश इज नॉट फ्राइड. एंड ये फिश वैरायटी क्या रहती है? भेटकी. सरसों का जो पंच इन द फर्स्ट बाइट इटसेल्फ, आई थिंक इट्स सच अ ब्यूटीफुल थिंग. लाल मिर्च यूज ही नहीं होती है. हरी मिर्च का मेरे को क्या लगता है, आपको वो तीखापन तो देती है, लेकिन हरी मिर्च एक अपना फ्लेवर भी है. लाल मिर्च में इट्स जस्ट तीखापन, दैट्स इट. एंड दैट किक ऑफ तीखा, बट दिस इज लाइक अ टेस्ट दैट यू नो स्टेज. Oh. And the fish is so flaky. It is so very soft. It's very nice and fresh. And you can only make this with a fresh fish because it's not fried and overdone. So that flavor of the fish and the texture of it is very important of the for and the bhetki in general is a meatier fish. Bhetki is our salmon. Oh wow. I can safely say you've kept the best for the last. Because it's really, really good.
जब आप एक्सप्लेन कर रहे थे ना कि अंदर की उसकी पूरी मलाई इसमें घुल जाती है, तभी से ही मेरे को इतनी एक्साइटमेंट हो रही थी कैसा होगा. एंड इट्स एग्जैक्टली दैट कि आई थिंक दिस, सॉरी आई एम श्योर कैलकटा के लोग या बंगाली मेरे को पकड़ के इस जो मैं कहना चाहता हूँ उसके लिए पीट सकते हैं, बट जो लोग पनीर बटर मसाला बोलते हैं, आई थिंक दिस शुड बी बटर मसाला बिकॉज इट इज सो बटरी. इट इज सो बटरी, इट जस्ट मेल्ट्स इन योर माउथ. एंड इवन द प्रॉन हियर इज नॉट फ्राइड. सो प्रॉन को जनरली क्या करते हैं, प्रॉन को अलग से फ्राई करके देन दे पुट इन द ग्रेवी ना, बट वो इसी के साथ ही कुक होता है. इट्स जस्ट मैरिनेटेड विद थोड़ा सा तेल के साथ, तो इट जस्ट एंटर्स द, यू नो, जो भी स्पाइसेस है वो अंदर तक जाते हैं. एंड नथिंग इज फ्राइड, नॉर दैट फिश, नीदर दिस वन, नथिंग इज फ्राइड. I think this can easily be the dish of this trip because I still can't get over. Have a second one. This is still looking at you. आज का ये बंगाली लंच प्रूव टू बी मच मोर देन व्हाट आई एंटिसिपेटेड. और पिछले दो घंटों में ना सिर्फ मैंने खाना बल्कि यहाँ के कल्चर को भी चखा. एंड इट लेफ्ट मी वांटिंग फॉर मोर. एंड एज दे से, गुड फूड एंड ग्रेट कंपनी आर टू ऑफ लाइफ सिंपलेस्ट येट ग्रेटेस्ट प्लेजर्स.